दोस्तों, इस लड़के ने YouTube पर एक वीडियो देखा जिस वीडियो में दिखाया जा रहा था आइसक्रीम को तोड़ने पर उसमें से ब्लेड निकलता है। इस लड़के को भी आपकी तरह वीडियो पर विश्वास नहीं होता है, तो ये लड़का मार्केट से आइसक्रीम को लेकर आ जाता है और इसकी अनबॉक्सिंग करने लगता है। तो यार, वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना। क्या इस आइसक्रीम में ब्लेड निकलेगी, उसे देखने से पहले हे मेरे प्रभु, जो भी इस वीडियो को देख रहा है कृपया करके उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना और उसका कोई एक सपना भी पूरा कर देना। लेकिन उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। कर दो यार, एक क्लिक ही तो करना है, क्या पता तुम्हारा सपना तुरंत ही पूरा हो जाए। तो गाइज, आप लोग देख लो इसमें क्या निकला।